तैयार हो रही है वर्कशॉप। बिल्कुल सेम। ये जी मेरी Corolla तैयार हो रही है वर्कशॉप में। इसका डेंटिंग का वर्क चल रहा है अभी। बहुत ज्यादा दूर है। अभी चौथा दिखाओ खोल के। सर ये सर वही चीज है सेम। ये देखिए पूरा पैकिंग के साथ है। ये सेम चीज आती है सर। ये है बिल्कुल सेम। वाओ आपके मैं टाइट लेके कश्मीर से। Thank you.